हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय नोट्स 24/7 गाइड। जैसे कि आपको पता है कि रिसेंटली हाई कोर्ट ने अपना स्टेनो और AG3 का रिजल्ट जारी कर दिया है और आज 19 तारीख है। तो 19 तारीख को उन कैंडिडेट्स को उनकी जिले भी अलाउंस हो जाएंगे कि किसको कौन सा जिला मिला हुआ है। तो ये MP हाई कोर्ट की जो स्टेनो और असिस्टेंट ग्रेड 3 की जो प्रोसेस थी वो लगभग ख़त्म हो गई है। तो अब आएगा जूनियर जुडिशियल का एग्ज़ाम और जूनियर जुडिशियल असिस्टेंट के लिए मेन है आपकी टाइपिंग, जो कि आएगी आपकी 80 नंबर की। 10 नंबर का आएगा आपका कंप्यूटर और 10 नंबर की आएगी आपकी इंग्लिश। तो यहाँ पर क्वेश्चंस हैं कि जूनियर जुडिशियल असिस्टेंट के लिए टाइपिंग प्रैक्टिस कैसे करें, कौन सा सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करें, टाइपिंग स्पीड कैसे बढ़ाएं, और मैं बताऊंगी कि मैंने अपनी टाइपिंग स्पीड कैसे बढ़ाई। तो ठीक है, फिर मैं आपको बताती हूँ कि आपको कौन सा सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना है, कौन सा इंस्टॉल करना है अपने लैपटॉप में। तो देख लेते हैं। तो गाइड, जैसे कि मैंने यहाँ पर आप देख रहे हैं, मैं ये सोनी टाइपिंग ट्यूटर लिखा हुआ है। मैंने सोनी टाइपिंग ट्यूटर को इंस्टॉल किया हुआ है। आप इसे अपने लैपटॉप में, अपने PC में इंस्टॉल कर सकते हैं। तो इसे हम ओपन कर लेते हैं। जब हम इसे ओपन करेंगे तो हमें कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा जिसमें ये इंग्लिश टाइपिंग है। यहाँ से आप टाइपिंग सीख सकते हैं, टेस्ट दे सकते हैं। ऐसे ये हिंदी टाइपिंग है। अगर आपको रेमिंगटन गेल में करना है तो आप यहाँ से कर सकते हैं। इन स्क्रिप्ट में करना है आप यहाँ से कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे मैं आपको एक टेस्ट दे के भी बता देती हूँ इंग्लिश का कि आप कैसे अपनी प्रैक्टिस करेंगे और कैसे इसका रिजल्ट शो होता है। तो स्टार्ट करते हैं फिर हम। यहाँ पर देखिए, आप अगर आप इसको फॉर्मेट को ये पूरा जो लिखा हुआ है मैटर, इसको आप बोल्ड करना चाहते हैं तो ऐसे बोल्ड भी कर सकते हैं ताकि आपको साफ साफ दिखाई दे। यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शन मिल जाएंगे। बैक स्पेस ऑप्शन है कि आपको फुल बैक स्पेस चाहिए कि आप सारे कैरेक्टर मिटा सको, या फिर वन वर्ड ही आप मिटा सको, या फिर यहाँ पे आप डीएक्टिवेट बैक स्पेस का है, क्योंकि ये भी आप ऑप्शन ले सकते हो। क्योंकि जूनियर जुडिशियल एग्जाम में आप एक अगर गलती करते हो तो उसका आपका हाफ मार्क कट जाता है, और अगर आप बैक स्पेस एक बार बैक स्पेस करोगे तो उसका 0.1 मार्क्स कटेगा। तो अगर आप 10 बैक स्पेस यूज करते हो तो आपका 1 नंबर जाता है, और यदि आप एक वर्ड गलत करते हो तो उसका आपका आधा मार्क्स चला जाता है। तो यहाँ पर आप बैक स्पेस डीएक्टिवेट करके भी अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं, पर यहाँ पर दिखाने के लिए मैं आपको फुल बैक स्पेस करूंगी। उसके बाद यहाँ पर आप हाईलाइट, वर्ड हाईलाइट करना है, आपको एरर हाईलाइट करना है तो ये भी आप कर सकते हो। उसके बाद आपको नो हाईलाइट भी दिखाना है तो वो भी हो जाता है। तो यहाँ पे देखिए, मैं आपको 1 मिनट का टाइपिंग प्रैक्टिस करके दिखाती हूँ कि आपको कैसा रिजल्ट शो होता है। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं हम। मैं लिखना स्टार्ट कर रही हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने 1 मिनट लिया था। टोटल वर्ड मैंने 44 टाइप किए हैं। रॉन्ग वर्ड मेरा 1 हुआ है इनकरेक्ट वर्ड, और करेक्ट वर्ड मेरे 43 हुए हैं। यहाँ पर मेरी नेट स्पीड जो आई है वो 44 वर्ड्स पर मिनट आई है। और यहाँ पर आप देखेंगे, जैसे मैंने यहाँ पर आपकी 43 बताई गई है वर्ड्स पर मिनट, जो कि करेक्ट वर्ड्स का दिखाते हैं। ऐसे ही आप पूरा देखोगे कि मतलब आप रिजल्ट देख लोगे कि आप 1 मिनट में कितना टाइप कर पाते हैं, और इससे आपकी जो प्रैक्टिस होगी वो बहुत अच्छी हो जाएगी। आपकी टाइप
टाइपिंग स्पीड बहुत ज़्यादा अच्छी हो जाएगी। इसी से मैंने की है और मैंने स्टार्ट किया था जब मैंने बिल्कुल भी मेरी स्पीड नहीं आती थी, तो मैंने सीपीसीटी के लिए कोई कोचिंग नहीं करी, मैंने इसी से टाइपिंग स्टार्ट करी थी अपनी, और सीपीसीटी में मेरी 33 आई थी और आज जाके मैं 40 तक पहुंच गई हूँ। बीच में मैंने अपनी प्रैक्टिस छोड़ दी थी। तो ऐसे ही आप हिंदी की प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। तो हिंदी के लिए मैं आपको बाद में वीडियो दिखा दूंगी कि कैसे करना है। और यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर बहुत सारी एक्सरसाइज हैं, 1 to 250 एक्सरसाइज हैं यहाँ से आप, और इसमें अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं। और क्या है कि इसमें जैसे ही पैराग्राफ बढ़ते हैं वैसे ही वो थोड़ी हार्डनेस बढ़ा देते हैं, तो आप अपनी स्पीड बहुत अच्छे से मेंटेन कर पाओगे। तो ठीक है, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, और ऐसे ही मैं आपको आगे बताऊंगी कि हिंदी टाइपिंग कैसे करनी है। ठीक है, ओके, बाय बाय, टेक केयर।